हेलो गाइस, वेलकम टू जतिन्स क्रिएशन। अगर आप ईयर 1990 से लेकर 2000 बॉर्न हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो 10 साउंड्स जिन्हें आपने अपने बचपन में एक बार तो ज़रूर सुना होगा और आज दोबारा जिन्हें सुनने के बाद आपकी वो सारी मेमोरीज भी रिफ्रेश हो जाएंगी। सो वीडियो को एंड तक देखना और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। So don't wasting the time, let's start. सो फ्रेंड्स, ये थे वो 10 नॉस्टैल्जिक साउंड्स जिनमें से कोई ना कोई तो हर 2000 बॉर्न किड ने ज़रूर सुना है। इन साउंड्स को सुनने के बाद आपकी कौन सी मेमोरी ताज़ा हो गई? प्लीज़ डू कमेंट इन द कमेंट बॉक्स एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन सो यू डोंट मिस एनी अपडेट।